क्या कर रही हो? ये क्या हो रहा है? टायर निकाल रही हो? निकालो निकालो। चलो ना, निकालो ना, जल्दी से करो। ओ वाओ, क्या होने लगा अभी? चलो टायर वापस लगाओ ऐजल, चलो टायर वापस लगाओ। हो गया? हो गया। चलो ये क्या रो ना, मेरी जान किधर चढ़ा है? चलो अब लगाओ, ये भी लगाओ, नट लगाओ इसके ऊपर। अब चलो नट लगाओ, नट लगाओ टायर के ऊपर। नट इधर ही था ना, आपके पास था ना। नट गुम गया आपके गाइस नीचे होगा। हमारा। खड़े हो, वॉशर खड़े हो। भी निकल गया। ओ वो उसके पास तो नहीं, वो लेके भाग तो नहीं गई? और देखो उसके मुंह में ना हो। गाइस हमारा नट ही गुम गया, अब हम क्या करें? बाबा के पास नट भी नहीं है। ओ गाइस हमारा ओए, नट इसके निकालना गुड़िया, निकालना निकाल, ऐसे ऐसे फंसा जल्दी से निकालना, जल्दी से निकालना, जल्दी से निकालना। गाइस हमारा नट अस्तगफिरुल्लाह, बचत हो गई है यार, गाइस इस लड़की में बचत हो हम गई है। नट ढूंढ रहे हैं। मैंने आपको कहा था ना, जय हमने कसम कहा से भी है उसके मुंह में होगा। ये बड़ा था शायद, इसलिए निकला नहीं गया ना। गाइस नट उसके मुंह में चला गया था, अभी हम लोग लगा रहे हैं। ये मैकेनिक जो है ना, खराब मैकेनिक है। बाहर नहीं निकालो, अब लगाओ। चलो लगाओ, वाशी लगाओ ना। ये चलो अब इसको घुमाओ, हाथ से घुमाओ। चलो घुमाओ इसको हाथ से, हाथ से, हाथ से, हाथ से, हाथ से, हाथ से। अभी ये नहीं लगाना, अभी हाथ से घुमाओ। अभी काम होने लगा था हमारे मैकेनिक का, ना टिका लिया था पूरा मुंह के अंदर। चलो भाई, टाइट किया है? ऐसे नहीं ना, ऐसे ऐसे फुल टाइट करो। चलो अब इसके साथ टाइट करते हैं। ऐसे ऐसे करो, ऐसे ऐसे टाइट करो। नहीं नहीं, ऐसे ऐसे लगाओ ना। चलो अब इसको ऐसे करो ना, ये ऐसे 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 ऐसे। ये देखो, ये ऐसे। बाबा करते हैं, बाबा को करने दो। गाइस ज़हरा भी साथ साथ बाबा के और एजल के लगी है। शुक्र है हमारा वो नहीं हो गया। बस ये भी लगाना है, ये भी लगा दो। ये लगा देती हूँ, ठीक है। चलो भाई, गाड़ी हो गई, नीचे से निकाल। बाय बाय गाइस, एजल डन। ऐसे करो ना, बोलो डन हो गया गाइस।